अपने फाफा यानी फहद फासिल की एक फिल्म आई है मरेसम नाम से, और ये कॉमेडी थ्रिल और क्राइम पर बेस्ड फिल्म है जहाँ पर हर एक कैरेक्टर बहुत ही कमाल का है। हालांकि इसमें 2 ही कैरेक्टर ज़्यादा फोकसेबल है, जहाँ पर उन दोनों की इर्द गिर्द ये कहानी घूमती है, जहाँ पर दिखाया गया है कि फहद फासिल एक चोर है जो जेल से बाहर निकले और जेल से बाहर निकलते ही दूसरी बार चोरी करने के बारे में सोचते हैं, और वो एक घर को देखता है, वहाँ पर घुसता है और वो सोचता है कि इसको चोरी करके निकल जाऊंगा बहुत ही आसानी से। लेकिन तभी उसे दूसरा कैरेक्टर यानी कि वेदी वेलू नजर आता है और वो अपने आप को अल्जाइमर का पेशेंट बताता है और उसे वो आसान स्वीकार भी लगता है। तो इसीलिए वो सोचता है कि इसको एक साथ लेकर जाऊंगा और उसकी एटीएम पिन को मैं हासिल कर लूँगा, क्योंकि वो तो सब कुछ भूलने ही वाला है। और फिर शुरू होता है इन दोनों की जर्नी, वो दोनों एक साथ निकलते हैं और आगे जो कहानी में होता है वो सब जानने के लिए आपको ये शो देखना पड़ेगा। वैसे दोस्तों पहले भी तमिल फिल्म में या फिर साउथ इंडियन में ऐसे 2 कैरेक्टर्स पर बेस्ड फिल्म आई है और वो काफ़ी हिट भी रही है, और ये शो भी वैसा ही है जहाँ पर फहद फासिल की जो एक्टिंग है वो बहुत ही कमाल की है हमेशा की तरह, और बेदी वेलू भी कमाल के लग रहे हैं। उन दोनों का कॉम्बिनेशन, उन दोनों का जो केमिस्ट्री है वो काफ़ी कमाल का है, दोनों के बीच की तालमेल बहुत कमाल का है। और जब बीच बीच में वो चीज़ें भूलता है या फिर जिस तरीके की सिचुएशन उन दोनों के बीच में आता है वो कमाल के है। आपके लिए हंसी का मतलब ही ये फिल्म बनने वाला है। हालांकि ये शो थोड़ा स्लो बर्न है, आपको धीरे धीरे कहानी के बारे में पता चलेगा और लास्ट में जाकर जो ट्विस्ट आएगा वो भी कमाल का है। लेकिन बेसिकली ये शो कॉमेडी पर बेस है, तो आपको वो हंसी सिचुएशन आपको फील होगा, आप हंसेंगे ज़रूर, और उन दोनों की सिचुएशन आपके लिए बहुत ही कॉमेडी वाला बनने वाला है। तो मुझे लगता है कि फाफा की ये बेहतरीन परफॉर्मेंस आपको ज़रूर देखना चाहिए, जहाँ पर ये शो 2 घंटे 34 मिनट का है, जहाँ पर आपको हर एक कैरेक्टर बहुत ही कमाल का लगेगा। तो मुझे लगता है कि आप शो को ज़रूर देखो। सुदेश शंकर इसके डायरेक्टर है और उन्होंने बहुत ही कमाल तरीके से शो को डायरेक्ट किया है, हर एक सिचुएशन को उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से क्रिएट किया है। शो का बैकग्राउंड म्यूजिक जो गाने हैं वो भी कमाल के हैं, हर एक सिचुएशन, हर एक सिनेमेटोग्राफी, हर एक शॉट बहुत ही कमाल का है। हालांकि दोनों को जिस तरह से लेकर ये शो बनाया गया है वो बहुत ही बेहतरीन आपको लगने वाला है। तो मुझे लगता है कि आपको इस शो को ज़रूर मौका देना चाहिए और फिल्म को जाकर ज़रूर देखना चाहिए। तब तक के लिए ऐसे बेहतरीन फिल्में और शो से रिलेटेड जानकारी के लिए फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें, और धन्यवाद।